दिनों से आप लोग ये पूछ रहे हैं सर कितने परसेंटेज छूट मिलेगी, तो उन चीज़ों को क्लियर करें। कुछ बोल रहे हैं 5%, कुछ बोल रहे हैं 7%। तो उन सारी चीज़ों को मैंने इस वीडियो में बताने की पूरी कोशिश की। अब डीईओ की हो चाहे उसकी डीईओ की आपके वैकेंसी नहीं है, फिर भी आप जान लें कितने परसेंटेज उसमें छूट रहती है और कितने परसेंटेज एलडीसी पीए ऐसे इनमें छूट रहती है। उन चीज़ों को समझ कर चलें, क्योंकि किसी भी चीज़ को अगर आप करने जा रहे हैं तो उस चीज़ की भूमिका जानना बहुत जरूरी है। तो उस चीज़ को आपकी टाइपिंग अगला एग्जाम होगा तो उन चीज़ों को समझें पहले, है ना, कि क्या होता है और क्या नहीं होता। चीज़ों को जब आप समझेंगे कितने परसेंटेज छूट रही थी, क्या है, कितने दिन बाद रिजल्ट आएगी, ये सारी चीज़ें आपको बहुत जल्द पता चल जाएंगी और आपकी टाइपिंग की क्लास भी चालू होने वाली। परेशान मत होइए, धैर्य रखिए। एसएससी है, इतनी जल्दी नहीं कराने जा रहा। आप अपना सीजीएल 2017-18 किसी से भी पूछ सकते हैं कि किस तरीके की प्रक्रिया चलती है, चाहे वो सीजीएल में हो और चाहे सीजीएल में। टेंशन न लें, आराम से रहे, थोड़ी बहुत अपनी प्रैक्टिस करती रहे, बहुत हेडेक लेने की जरूरत नहीं है और पढ़ते जरूर रहें। पढ़ने से क्या होगा, और भी जो परीक्षा वो देते रहे, इसी के भरोसे मत बैठे। ठीक है, बात को समझ गए। और काफी दिनों से मैं लाइव नहीं आ पा रहा था, आपको पीपीटी में वीडियो बनाकर मिल रहे थे, लेकिन आइए आज बात करते हैं इस क्लास पर। क्या समझते हैं एसएससी सीजीएल 2019 यहाँ पर समझते हैं। और मैं आप लोगों को इसका, अगर किसी को ऑफिशियल पीडीएफ चाहिए, कैसा ऑफिशियल पीडीएफ, क्योंकि कुछ अभी बच्चे बोलेंगे ऐसा, तो ऑफिशियल पीडीएफ चाहिए तो वो आपको टेलीग्राम लिंक, टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएगी। वहाँ जो भी बच्चे ज्वाइन किए उनको मैं भेज देता हूँ। आप लोग भी अगर वहाँ होंगे तो वहाँ चीजें समझ में, अगर आपको कोई डाउट भी है तो वहीं पूछ लीजिए, है ना, तो वो चीजें सही रहती। हालांकि अगर आप कमेंट भी करेंगे तो कमेंट में भी चीजें क्लियर होती जाएंगी। ऐसा नहीं कि मैं कमेंट का जवाब नहीं देता हूँ, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर देखिएगा एससी को छूट कितनी मिलेगी, 10%। समझते जाइएगा, सभी को लिया, ऐसा नहीं किसी को छोड़ दिया। एससी को 10%, एसटी को 10%, ओबीसी को 10%, ईएसएम को भी कितना मिलेगा भाई, 10%, ओएच को 10%, वीएच को 10% और जनरल को कितनी मिलेगी भाई, 7%। ये है मेन क्राइटेरिया। समझिए कि 7% जनरल को, बाद बाकी जितने भी आरक्षण का लाभ ले रहे छात्र हैं उनको सभी को 10% की छूट मिलेगी। आप केवल इस बात को समझ ले और कुछ ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। अब ये 7%, 10% क्या होगा, मान लेता हूं, हम मेरे पिछली वीडियो भी जाकर देख सकते हैं। सीजीएल 18 प्लेलिस्ट में पूरा टाइपिंग का तो पूरा भंडारा चल रहा है ना, पूरा रिलेटेड वीडियो बने। डीओ की समझा देता हूँ। डीओ में क्या रहेगा मेरे भाई, यहाँ पर 7% सभी जगह, ठीक है, 7 7 7 और यहाँ पर भी 7, और यहाँ कितनी हो जाएगी, 5%। बस इतना मेरे भाई अंतर होगा। ये सारे 7% और ये कितना हो जाएगा, 5%। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि इन चीजों को आप लोग समझ लें। अब बताता हूँ कि परसेंटेज का क्या है। मान लीजिए आपने 1750 मान के लीजिए यही आता है, ठीक है, अब की बात 1752 53 इस तरीके से है, 1750 है, तो इसका अगर कोई ओबीसी कैंडिडेट, एससी एसटी ईएसएम कुछ भी है तो उसको कितनी छूट मिलेगी, 10%। अर्थात उसको 175 एरर करने की छूट है। उतने बड़े पैसेज में आप इतनी एरर कर सकते हैं। 175 अगर आपने गलतियां की हैं तो आपको माफ किया जाएगा। और इसमें भी मेरे भाई हाफ एरर और फुल एरर, ठीक है, हाफ एरर और फुल एरर भी होती है। उसको भी मैं बहुत ही जल्द आप लोगों को समझाऊंगा। अगर आपको बहुत जल्दी है, ठीक है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर भी देख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। मैं आपको इन डिटेल इसमें भी समझाऊंगा। हाँ, पहले आप चीजों को समझे, धीरे धीरे इसको भी समझते जाएंगे। अब एकदम यही चलता रहेगा तो फिर मजा नहीं आएगी। ये हो गया 10%। इसी तरीके से आप 7% निकाल सकते हैं जनरल का, और इसी तरीके से अगर आप डीओ कैंडिडेट है तो उम्मीद करता हूँ कि चीजों को आप लोग समझ गए होंगे। और बहुत ही जल्द अगला जो वीडियो रहेगा ऑनलाइन टाइपिंग से रिलेटेड रहेगा, जो एसएससी ने भी पैटर्न चेंज किया है कि ऑनलाइन टाइपिंग किस तरीके से क्या करूँ, पूरी डिटेल आपको अगले वीडियो में देखने को मिलेगी। तो जल्दी हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लो, और नहीं किया है तो आपको मैं इतने इतना अच्छा कंटेंट और इतनी ऑथेंटिक जानकारी दूंगा कि आप खुद पे खुद सब्सक्राइब करेंगे और दूसरों